हाय फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं CBR 150 है जिसमें हॉर्न फिट कैसे करें। कुछ लोगों को कन्फ्यूजन रहती है, यहाँ जगह तो इसमें है ही नहीं, तो कैसे करके फिट करेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ हम देख रहे हैं, यहाँ गैप है फिट करने की जगह, यहाँ हमने ये फिटिंग करी है। अब अक्सर लोग कनेक्शन में कंफ्यूज रहते हैं। आप देख सकते हैं एक वायर हमने ये बैटरी से लिया है, ये वायर हमारे यहाँ आ गए हैं रिले में। और ये दो हॉर्न के हैं, हॉर्न बटन से आए हैं वायर, ये राइट लेफ्ट में लग जाएंगे। और ये हमारा हॉर्न का वायर हो गया, ये वायर हमारा हॉर्न में से इतना आया है और एक दूसरा हॉर्न में आया है। बाकी ये और ये दोनों निगेटिव है, इसको हमने यहाँ दे दिया है। सो गाइस, आप इस तरीके से हॉर्न फिट कर सकते हैं अपनी बाइक में।